देखिए अभी मैं अभी ये राजा राम नारायण सिंह के महल के जस्ट सामने में हूँ। आप देख सकते हैं कि ये महल जो है काफ़ी पुराना महल है। ये महल जो है एक्चुअल में 1366 ईस्वी में जो है इसका नींव रखा गया था। जो कामाख्या नारायण सिंह के जो पूर्वज थे बाघ देव सिंह, वो उन्होंने इनका निर्माण करवाया 1366 ईस्वी में। इसकी खूबसूरती ये है कि ये अंदर से बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया गया है। इसमें अगर आओगे गर्मी का मौसम में आओगे तो एक मतलब थोड़ा-सा भी आपको गर्मी का एहसास नहीं होता है। ये काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे राजा राम नारायण सिंह ने भी अच्छा तरीके से बनाया है इसको।